बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ताहिर मान आपको अपने चैनल हर्बल हेल्थ गुरु में खुशामदीद कहता है और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है खांसी पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको खांसी का इलाज बताएंगे और इसकी वजह बताएंगे। दोस्तों, खांसी किस वक्त होती है और क्यों होती है? जब हवा की नाली यानी फेफड़ों से लेकर मुंह तक इसमें किसी चीज़ का रुक जाना या बलगम का रुक जाना या जम जाना या किसी वजह से किसी खराश का होना, इसको निकालने की कैफियत को खांसी कहते हैं। बच्चों और बड़ों में ये अक्सर मौसम सरमा में जब ठंड की वजह से खुश्की हो रही होती है उस वक्त, या जब मौसम तब्दील हो रहा होता है उस वक्त बच्चे और बड़े इसका ज़्यादा शिकार होते हैं। इस वक्त फेफड़ों से जो बलगम गले में गिर रहा होता है, इस बलगम को निकालने के अक्सर खांसी होती है। खांसी की वजह से तबीयत में बहुत बेचैनी वाक़या होती है। नौजवान और बच्चे यकसा इसकी वजह से परेशान होते हैं। स्पेशल जब खांसी छिड़ जाती है तो इंसान सो नहीं सकता, बहुत तकलीफ़ दह सिचुएशन होती है। हम आपसे जो नुस्खा शेयर कर रहे हैं, इसकी 2 से 3 खुराक में इंशाअल्लाह खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, नुस्खे की तरफ आते हैं। इससे पहले जो न्यू व्यूवर्स हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस आप तमाम दोस्तों को बर वक्त मौसूल हो सकें। और अगर हमारी वीडियोस और हमारी काविश आपको पसंद आती है तो लाइक का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा और कमेंट लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, नुस्खे की तरफ आते हैं। नुस्खा नोट फरमा लें। सबसे पहले आपने लेना है नमक और काली मिर्चें। काली मिर्चों को आप पाउडर कर लें और नमक दोनों बराबर वज़न हो। इन दोनों को आपने अच्छी तरह से यकजा कर लेना है। उसके बाद आपने अदरक का थोड़ा सा रस निकाल लेना है और उसमें थोड़ा सा शहद डाल देना है, यानी तकरीबन आधी चम्मच शहद और अदरक का रस आपने दोनों चीज़ें निकाल लेनी है और उनको मिक्स कर लेना है। उसमें आपने काली मिर्चें और जो सफ़ेद नमक हमने मिक्स किया था 2 चुटकी इसमें वो डाल देनी है और ये थोड़ा सा हमारा माजून बन जाएगा। इसको आपने रात को सोने से पहले एक दफ़ा खा लेना है। इसके बाद आपने इसके ऊपर कोई पानी वगैरह कोई चीज़ नहीं खानी पीनी। इंशाअल्लाह सुबह तक आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। सुबह फिर आप नाश्ता करने के बाद एक खुराक फिर इसी तरह ले लें और उसके बाद कोशिश करें कि 2 घंटे तक कोई चीज़ इसके ऊपर खाएं नहीं। तो इंशाअल्लाह 2 से 3 ही खुराकों में आपकी हर तरह की खांसी, चाहे वो बहुत दिनों से हो, पुरानी खांसी हो, वो ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ये बहुत ही ज़बरदस्त टोटका है, इसको इस्तेमाल करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। दुआओं में हम सबको याद रखिएगा। खुदा आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।